सबसे ज्यादा आत्मविश्वास से बोलने वाला इंसान हमेशा सही हो ये जरूरी नहीं। कुछ लोग इतनी दृढ़ता और यकीन के साथ बात करते हैं कि हम बिना किसी प्रमाण के उनकी बात सच मान लेते हैं। लेकिन याद रखो, आत्मविश्वास और सच्चाई दो अलग अलग चीजें हैं। एक छोटी सी आदत तुम्हें गलत प्रभाव में आने से बचा सकती है। अंत तक देखो, इंटरव्यू हो या सोशल मीडिया, जब कोई व्यक्ति बहुत आत्मविश्वास से कोई तथ्य बताए तो पहले उसे सत्यापित करो, क्योंकि दिखावे से ज्यादा महत्वपूर्ण है प्रमाण। और याद रखो, सवाल पूछना कमजोरी नहीं बल्कि समझदारी की निशानी है।